आज का यह वीडियो दुनिया की सबसे सस्ती दवा जिसे डेक्सामेथासोन के नाम से जाना जाता है, इसका ब्रांड नेम है डिक्सोना डेकाडान डेमिसोन्स। यह कार्टिकोस्टेरॉयड ग्रुप की दवा है। तब ये कार्टिकोस्टेरॉयड क्लास की दवा है जो दुनिया की सबसे सस्ती दवा है। इसका इस्तेमाल आर्थराइटिस में ब्लड और हार्मोन डिसऑर्डर में इसका इस्तेमाल किया जाता है। एलर्जिक रिएक्शन में भी इसका इस्तेमाल होता है। स्किन डिजीज़ में, आई प्रॉब्लम में, ब्रीथिंग प्रॉब्लम में भी इसका इस्तेमाल होता है। जैसे कि कोरोना काल में भी इसका इस्तेमाल हुआ था। बाउल डिसऑर्डर में भी इसका इस्तेमाल होता है। कैंसर में भी इसका इस्तेमाल होता है और इम्यून सिस्टम डिसऑर्डर में भी इसका इस्तेमाल होता है। आपकी इम्यूनिटी को एक कम कर देता है। तो इसका इस्तेमाल कोरोना काल में बहुत ज़्यादा हुआ था, जब कोई दवा काम नहीं कर रही थी ब्रीथिंग प्रॉब्लम के लिए। तो इस दवा का इस्तेमाल, इस इंजेक्शन का इस्तेमाल बहुत धड़ल्ले से किया गया, जिससे बहुत लोगों की जान बच गई। तो है तो दुनिया की सबसे सस्ती दवा, लेकिन बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हुई कोरोना काल में। इसका इस्तेमाल कैसे करें? तो अब इस दवा को अगर टैबलेट के रूप में ले रहे हैं आप, तो कम से कम 250 ml वाटर के साथ ही इस दवा को लें। खाली पेट न लें इस दवा को। या तो अपने डॉक्टर से जो सलाह दे रहे हैं डॉक्टर, उसको फॉलो करें, या तो जब दवा खा रहे हैं तो कम से कम 250 ml वाटर के साथ ही खाएं। खाली पेट इस दवा को न लें। और जब आप ले रहे हैं दवा को, तो सुबह 9 बजे के पहले ही ये दवा खा लें। कभी भी दवा लें तो खाली पेट न लें, भोजन के साथ ही लें। और डेली इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो डेली ही करें, और अपने डॉक्टर से संपर्क करके ही इस दवा का इस्तेमाल करें। क्योंकि ये दवा थोड़ा सा नुकसानदेह भी है, क्योंकि आपकी इम्यूनिटी को कम कर देती है। इम्यून डिसऑर्डर में आपकी इम्यूनिटी को कम कर देती है ये दवा। तो अब ये दवा का साइड इफ़ेक्ट भी है। सस्ती दवा तो है, फ़ायदेमंद भी है, लेकिन इस हर दवाओं का साइड इफ़ेक्ट होता है। तो इस दवा का भी साइड इफ़ेक्ट है। जैसे कि बोन जॉइंट पेन, जैसे बोन में जो जॉइंट है उसमें भी पेन हो सकता है। आपकी धड़कन, हार्ट बीट जो है इरेगुलर हो सकती है, अप डाउन हो सकती है, स्लो फास्ट हो सकती है। आई पेन, आँख में दर्द हो सकता है, प्रेशर हो सकता है आँख के पीछे, विज़न प्रॉब्लम हो सकती है। और ज़्यादा दिन तक इस दवा का इस्तेमाल करेंगे तो वज़न भी बढ़ना शुरू हो जाएगा। पफी फेस, सूजन हो जाएगी, चेहरे पे सूजन महसूस होगी। पीरियडिक प्रॉब्लम हो जाएगा। मेंस्ट्रुएशन पीरियड चेंज हो जाएगा, मतलब जो एमसी होता है औरतों का, वो चेंज हो जाता है इस दवा से। कभी कभी मसल्स पेन होगा, क्रैम्प हो सकता है मसल्स में, वीकनेस आ सकती है, ब्लीडिंग भी हो सकती है। और जो आपका वुंड है, घाव वगैरह को भरने में, मतलब जो आपका घाव है वो स्लो भरेगा, क्योंकि ये इम्यून डिसऑर्डर शो करता है, इसलिए आपका घाव जो है स्लो भरेगा। मिनरल इम्बैलेंस भी हो सकता है, जैसे कि आपका पोटेशियम, कैल्शियम जो ब्लड में होता है उसका इम्बैलेंस भी हो सकता है। थायराइड डिजीज में भी, मतलब साइड इफ़ेक्ट से थायराइड बीमारी भी हो सकती है। स्टमक और इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम भी हो सकता है, जैसे कि अल्सर हो सकता है, अल्सरेटिव कोलाइटिस हो सकती है, डाइवर्टिकुलाइटिस हो सकती है, और अनएक्सप्लेन डायरिया हो सकता है, मतलब उसका कोई रीज़न भी ना महसूस हो, और डायरिया भी हो सकती है इस दवा से। तो इसके साइड इफ़ेक्ट भी बहुत ज़्यादा हैं। और इसका
साइड इफ़ेक्ट के अलावा बेनिफिट भी बहुत ज़्यादा है और है दुनिया की सबसे सस्ती दवा, जो 2 रुपये 3 रुपये स्ट्रिप आ जाती है। इंजेक्शन भी इसका सबसे सस्ता आता है, लेकिन ये बिना डॉक्टर के कंसल्ट के इसका इस्तेमाल ना करें। कुछ डॉक्टर हैं जो इसके साथ प्रेक्टिन लगाकर लगातार चला देते हैं, तो इस दवा के कारण स्टमक में ब्लीडिंग भी हो सकती है। अगर डेली यूज कर रहे हैं इस दवा को तो एल्कोहल न लें, क्योंकि एल्कोहल के साथ ये दवा आपके स्टमक ब्लीडिंग को बढ़ा सकती है। और जो भी एल्कोहलिक प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट को इस दवा के साथ ना लें, नहीं तो आपकी स्टमक ब्लीडिंग हो सकती है, हाथों में खून और स्टमक से पेट से ब्लीडिंग हो सकती है। तो इस दवा को जब ले रहे हैं तो एल्कोहल ना लें और एल्कोहलिक प्रोडक्ट भी ना लें इस दवा के साथ। और ये दवा कभी कभी रेयर केस में ब्लड शुगर भी बढ़ा देती है। डायबिटिक पेशेंट में अगर हैं या ना हैं, फिर भी कभी कभी अगर लगातार अगर इसको खा रहे हैं तो कार्टिकोस्टेरॉइड ग्रुप की दवा है, तो आपका डायबिटीज़ भी बढ़ा सकती है। अगर आपको ऐसा लगे कि आपको ब्लड शुगर बढ़ रहा है, यूरिनेशन बार बार हो रही है, बार बार पेशाब महसूस हो रहा है, तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अगर वो दवा चला रहे हैं तो इस दवा के बारे में उस डॉक्टर से संपर्क करें, पूछें और बताएं कि आपकी यूरिनेशन प्रॉब्लम बढ़ रही है, क्योंकि इस दवा से डायबिटिक भी हो सकता है, मतलब डायबिटीज़ बढ़ सकती है आपकी। तो अब इस दवा को कैसे, किसको नहीं देना चाहिए, इसके बारे में भी जानकारी चाहिए। तो इस दवा को प्रेगनेंसी के दौरान थोड़ा बहुत इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर बहुत ज़रूरी हो तो। इस दवा का इस्तेमाल प्रेगनेंसी के दौरान कर सकते हैं अगर बहुत ज़रूरी हो तो। अगर ज़रूरी नहीं है तो इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये जो अनबॉर्न बेबी है उसके लिए ये नुकसानदेह हो सकता है। रेयरली होता है लेकिन हार्मफुल हो सकता है आपके अनबॉर्न बेबी को। जैसे इन्फेक्शंस, जिसको इन्फेक्शंस हुआ है, जैसे ट्यूबरकुलोसिस का इन्फेक्शन रहा हो, हर्पीज का इन्फेक्शन रहा हो, फंगल इन्फेक्शन हो, किडनी डिजीज हो, लीवर डिजीज, मेंटल या मूड डिसऑर्डर हो, ऐसे लोगों को, जिसको साइकोसिस रहा हो, एनाक्सिटी रहा हो, ऐसे लोगों को दवा न दें, बचाएं। मतलब प्रिकॉशन में यही है कि हर्पीज, ट्यूबरकुलोसिस, किडनी डिजीज, लीवर डिजीज, मेंटल मूड डिसऑर्डर, एनाक्सिटी और डिप्रेशन वाले मरीजों को इस दवा का इस्तेमाल न करें। इसमें भी हाई ब्लड प्रेशर, जिसको हाई ब्लड प्रेशर है उसको ये दवा ना दें। हार्ट प्रॉब्लम है, जैसे कि उसका हार्ट फेलियर हो चुका है और रिसेंट में उसको हार्ट अटैक आ चुका है, उसको भी ये दवा ना दें। डायबिटिक, जानते हैं कि इस दवा से डायबिटीज़ बढ़ सकती है, तो डायबिटिक पेशेंट को ये दवा ना दें। आई डिसऑर्डर, अगर आँख में कोई प्रॉब्लम है जैसे कि ग्लूकोमा हो चुका है, तो ऐसे पेशेंट को ये दवा ना दें। बोन लॉस, ऑस्टियोपोरोसिस है, तब भी इस दवा का इस्तेमाल ना करें। ब्लड क्लॉटिंग प्रॉब्लम है, तब भी इस दवा का इस्तेमाल ना करें। तो बहुत सावधानियां हैं, इस सावधानियों के साथ ही ये दवा का इस्तेमाल करें, वरना बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे बड़ी बात है कि हार्ट प्रॉब्लम और ब्लड प्रेशर वाले मरीजों को ये दवा ना दें। फिर भी बिना किसी डॉक्टर की सलाह के इस दवा का इस्तेमाल ना करें तो ही अच्छा है। आप अपने डॉक्टर से संपर्क करके ही